में बारिश और ठंडी हवाओं का सिलसिला जारी, जबकि गहरे बादलों और धुंध ने इस दिलकश वादी के हुस्न को चार चांद लगा दिए। बारिश और सर्द हवाओं के बाइस सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया। मरी में आए हुए सियाह इस खुशगवार मौसम से खूब लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। दूसरी जानिब सीवरेज सिस्टम न होने के बाइस नाले गंदगी से भर गए हैं, जिसके बाइस मुकामी लोगों और ताजरों को गंदे पानी से गुजरने पर शदीद दुश्वारी का सामना है। जबकि महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है कि मरी और गलियात में मजीद बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा।